रुको रुको स्टार्टिंग से देखते हैं। सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। सो आज हम सब निकल चुके हैं जिम को स्किप करके कहीं घूमने के लिए। तो इन प्यारे नज़ारों के साथ हम पहुँचे नीर वाटरफॉल। यहाँ पर हमने सबसे पहले लिया टिकट। उसके बाद हमने स्टार्ट किया हमारा छोटा सा ट्रैक ज़्यादा बड़ा नहीं है, 15-20 मिनट में आप पहुँच जाओगे। तो हम भी 15-20 मिनट में पहुँच गए थे अपने डेस्टिनेशन के पास। थोड़ा टफ है, तब हमने यहाँ पे किए नोवेल पोजिंग। हमारा एक दोस्त नहाया नहीं, भाई ने हमारी डुबकी। एंड उसके बाद मैंने भी थोड़ा स्विमिंग वगैरह करी। फ़ोन को हमने अंदर ले गया पानी के अंदर। फ़ोन का पानी काफ़ी क्रिस्टल क्लियर है। तो हम फिर यहाँ पे निकल गए थे कुछ टाइम के बाद, क्योंकि भीड़ भी ज़्यादा हो गई थी और धूप भी काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। तो मिलते हैं आपसे तब तक नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर।